नमस्कार दोस्तों, खांसी से परेशान हैं? आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं जो खांसी को जड़ से खत्म कर देगा। बस 30 सेकंड में जान लीजिए इसका राज। 1 चम्मच अदरक लीजिए, उसमें आधा चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर मिला लें। इसे दिन में 2 बार सुबह और रात को खाएं। अदरक गले की सूजन कम करता है, शहद इन्फेक्शन से लड़ता है और काली मिर्च बलगम को हटाने में मदद करती है। ये नुस्खा इतना असरदार है कि पुरानी से पुरानी खांसी भी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इस नुस्खे को जरूर आजमाइए और चैन से सांस लीजिए। और ऐसे ही जबरदस्त नुस्खों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।